घर वालों को भी वही बच्चे पसंद है जो काम करते कमा कर लाते हैं, काम करते कमा कर लाते हैं, काम करते हैं घर पर कमा कर लाते हैं। वो अपने बच्चों को फोन करेंगे, बेटा ऑफिस से निकला या नहीं निकला, बेटा खाना खाया कि नहीं खाया, बेटा तबीयत कैसी है तेरी, सब चीजें पूछेंगे। लेकिन अगर तुम नहीं कमाते हो तो तुम्हारे घर वालों का रिएक्शन एकदम उल्टा, अबे यहीं पड़ा रहता है, मुफ्त की रोटियां तोड़ रहा है, इसी को हमारे घर में पैदा होना था क्या। ऐसी ऐसी चीजें बोलेंगे जो तुम सुन भी नहीं सकते। खाना खाते खाते हाथ यहाँ तक रह जाएगा, वापस नहीं वाला थाली में रख के जाने का मन करेगा तुम्हारा। दुनिया की प्रताड़ना एक तरफ और तुम्हारे घर वालों की प्रताड़ना एक तरफ, ये महसूस होने लगेगा तुमको। इसीलिए मेहनत करो, काम करो, पैसे कमाओ। इस दुनिया में पैसा है तो इज्जत है, वरना भाई सब तुमसे दूर ही रहेंगे। हर हर महादेव, जय श्री राम।